रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे। मेरा दोस्त मैं अबू बकर बात कर रहा हूँ, अबू बकर गोड फार्म देरा गाजी खान से। माशाल्लाह से मैं आपको 10 बकरियों की पहचान कराने जा रहा हूँ। माशाल्लाह एक से बढ़कर एक चीज़ है, प्योर राजनपुरी यही बकरियां होती है जो फुल सईद की बकरियां मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। माशाल्लाह आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है और बकरियों का आपने पहचान करनी है। माशाल्लाह से प्योर राजनपुरी यही बकरियां होती हैं। आप इसका इनका फेस भी आप चेक कर सकते हैं, माशाल्लाह इसकी आंखें भी चेक कर सकते हैं, हवाने वगैरह भी आपको चेक कराता हूँ। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है। माशाल्लाह सारी बकरियां हेल्थी जानवर और माशाल्लाह इनका ज़िंदा वज़न जो आपको देने जा रहा हूँ 55 से 60 केजी इनका ज़िंदा वज़न है। माशाल्लाह सारी बकरियां प्रेग्नेंट है, कोई इसमें ऐब नुक्स वाली बकरी नहीं है, कोई जो है ना खाली बकरी नहीं है। माशाल्लाह सारी बकरियां प्रेग्नेंट है, 10 की 10। और रेट भी इंशाल्लाह मुनासिब आपको देने जा रहा हूँ, आप चेक कर सकते हैं मेरा दोस्त। और हवाने वने वगैरह बना रही है और माशाल्लाह फेस इनका आप चेक कर सकते हैं मेरा दोस्त। फुल साइज़ की बकरियां यार माशाल्लाह से मेरा दोस्त आप चेक कर सकते हैं। और 2 से 3 लीटर ये दूध देती है बच्चों से अलावा। माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं इनकी हाइट जो होगी ना, वो हाइट होगी 40-42। माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं, बड़ी हैवी बकरियां हैं। और बच्चे भी ये 3-3 4-4 बच्चे देती है, क्योंकि ये जो है ना जहां भी रखना चाहें तो ये कामयाब तरीन नस्ल है। माशाल्लाह ये चराई पे ले आए थे, ये आपके सामने जो है ना सूखा हुआ चारा भी ये खा जाती है। माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं, फुल सईद की बकरियां हैं, कोई छोटी बकरी नहीं है, कोई बूढ़ी बकरी नहीं है, कोई ऐब नुक्स वाली बकरी नहीं है। माशाल्लाह आपके सामने जो है ना ये चारा भी खा रही है। कोई भाई कहते हैं ये जो है ना पलती नहीं है, इसको जहाँ भी रखें ये जो है ना खुशी से पलती है, क्योंकि ये जो है ना पूरा दूध पिया हुआ है, वैक्सीन भी कई की हुई है। इसको जो है ना जहाँ भी रखना चाहें तो ये पल जाती है खुशी से। माशाल्लाह टोटल जो है ना मैं 10 बकरियों की लाट आपको दिखाने जा रहा हूँ। बाकी तो बकरियाँ मेरे पास मौजूद है, ये 50 बकरी मौजूद है। मैं आपको 10 बकरियों की पहचान कराने जा रहा हूँ। माशाल्लाह रेट भी इंतहाई मुनासिब देने जा रहा हूँ। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, जल्दी जल्दी रब्ता करना है। मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, आप कॉल भी कर सकते हो, व्हाट्सअप भी कर सकते हो। अगर आपको ज़्यादा तादाद में जानवर चाहिए तो वो भी मिलेंगे इंशाल्लाह, मुनासिब कीमत में आपको मिलेंगे। बाकी जितने भी वीडियो लगाते हैं यूट्यूब पे उनका रेट भी चेक कर लिया करें, अबू बकर गोड फार्म का रेट चेक कर लिया करें। बाकी आपको जहाँ से मुनासिब मिले वहाँ से ख़रीदारी कर लिया करें। माशाल्लाह से आपके सामने जो है ना चराई कर रही है, माशाल्लाह सूखा हुआ चारा भी खा रही है। माशाल्लाह एक से बढ़कर एक चीज़ है। और यही यही बकरियां रखें, आपको आदिल मुनाफा ये बकरियां दे सकती है, क्योंकि ये गब्बन है। जब ये 2 से 3 बच्चे देती है, ये एक बच्चा नहीं देती, 4 बच्चे 2 बच्चे कम से कम 2 बच्चे देती है ये, क्योंकि फुल सईद की बकरियां हैं। माशाल्लाह से मुंह से 2 दांत और 4 दांत, तो पहला सुआ है और दूसरा सुआ है। माशाल्लाह आप चेक भी कर सकते हैं। और डॉक्टर भी खुद लेके आए तो कोई मसला नहीं, उनका जो है वो ख़र्चा होगा वो मैं दूंगा। आप जो है ना कंफर्म करके लेके जाएं मेरा दोस्त। माशाल्लाह बाकी जब भी देरा गाजी खाएँ तो अबू बकर गोड फार्म का विज़िट लाजमी किया करें, रेट भी चेक कर लिया करें, जानवर भी चेक कर लिया करें। बाकी जहाँ से आपको मुनासिब मिले वहाँ से ख़रीदारी कर लिया करें, लेना देना नसीब की बात होती है। सिर्फ जानवर भी देख लिया करें और रेट भी चेक कर लिया करें माशाल्लाह से। और एक से बढ़कर एक चीज़ है, गुलाबी में आ रही है बड़ी हैवी बकरियां, आपके सामने चला फिरा के भी आपको चेक कराता हूं। अगर इसमें आपको एक पसंद है, 2 पसंद है और 10 की 10 पसंद है, उनका जो है ना स्क्रीन शॉट भी कर सकते हैं। अगर 1-2 पसंद है, अगर सारी लाट चाहिए, खुद आना चाहते हो, मेरी लोकेशन देरा गाजी खान चुंगी नंबर 5, ठीक है मेरा दोस्त। और जो अगर कार्गो चाहिए, कार्गो भी आल पाकिस्तान में मौजूद है। पाकिस्तान के जिस शहर में कार्गो चाहिए कार्गो भी हो जाएगी। माशाल्लाह इतना बड़ी बकरियां आपको इन रेट में जो मैं देने जा रहा हूं आपको कोई भी नहीं देगा। अगर कोई रेट देगा तो वो बकरियां खाली होगी, गब्बन नहीं होगी मेरा दोस्त। माशाल्लाह ये गब्बन बकरियां आपको देने जा रहा हूं इतने रेट में। वैक्सीन शुदा जानवर हैं। और माशाल्लाह ये चारा भी आपके सामने खा रही है। कोई भाई कहते हैं चराई जो है ना ये पलती नहीं है, इसको जहाँ भी रखना चाहें तो ये खुशी से पल जाती है मेरा दोस्त। माशाल्लाह ये जो है ना माशाल्लाह 38,500 के हिसाब से मिलेगी और 10 बकरियों की लाट।
माशाल्लाह मेरा दोस्त चेक कर सकते हैं 38,500 के हिसाब से। और आपको कोई भी नहीं देगा, अगर कोई देगा तो ये जो है ना बकरियों का रेट कुर्बानी की वजह से बिल्कुल नीचे आ चुका है। माशाल्लाह यही बकरियां अगर कुर्बानी के आगे पीछे होती तो ये 50-50 हज़ार के हिसाब से मिलती। माशाल्लाह मैं बिल्कुल रेट आपको मुनासिब दिया है 38,500 के हिसाब से। आपने जल्दी रब्ता करना है, जितना जल्दी हो सके ये जो है ना खुश नसीब फ़ायदा उठाएंगे। माशाल्लाह वीडियो कॉल पे जानवर देखा करें और फिर बैंक अकाउंट में पेमेंट करें, फिर मैं यहाँ से कार्गो करूँगा। जिस ही से भी सौदा करें पहले वीडियो कॉल पे जानवर देखा करें, ठीक है मेरा दोस्त। माशाल्लाह और 10 बकरियों की लाट है। अगर टोकन बयाना लगवा के 1-2 दिन के बाद आएँ, हफ्ते के बाद आएँ, तो ये लाट आप रुकवा भी सकते हैं माशाल्लाह से। बाकी हर किस्म के जानवर भी मौजूद होते हैं। और जहाँ से भी ख़रीदारी करें और पहले जानवर और रेट चेक कर लिया करें माशाल्लाह। और 10 बकरियों की लाट ये मिलेगी 38,500 के हिसाब से। माशाल्लाह से मैं आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई होगी मेरा दोस्त। इस वीडियो में इजाज़त चाहते हैं, अगली वीडियो में जल्द मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।